जब लाइफ का एम्बियंस बिगड़ने लगा तो हमने सोचा चलो एम्बियंस मॉल ही चल लेते हैं, एटलीस्ट एसी तो फ्री का है। लोगों के अक्सर हाई स्टैंडर्ड होते हैं, एम्बियंस के स्टैंडर्ड न्यू है। किसी पापा की परी ने अंकल को अपनी छतरी पकड़ा दी है। मॉल में जहाँ डीजल भरना चाहिए किसी ने अपने कपड़े रख दिए हैं। यहाँ स्टीव का मैदान भी है बच्चों के लिए। न्यूड कलर का फैशन लड़कियों में अंदर तक फैल चुका है। फिर मैंने देखा कोई यहाँ अपने कपड़े सुखा के चला गया है। ये मॉल के बीचों बीच किसी ने घर बना लिया है, इसलिए इसका नाम होम सेंटर रख दिया है। यहाँ बालम थानेदार आ गया था जो चलावे जिप्सी। मुझे यहाँ ये पुतले भी बोल रहे थे तेरी सोच गंदी है। अरे ये कैसी आइसक्रीम है जिसके नाम में ही हगे हैं। यहाँ देखा मैंने कि ये चैनल तो हमारे टीवी में आता ही नहीं है। मोती महल में मोतियों के नाम पे भटूरे थे। यहाँ मैंने देखा चाइना ने अपने रूट काफी फैला दिए थे। अब भगवान राम ही बाण चलाकर इनकी नाभि में हमें इनसे बचा सकते हैं।